ये आवाज आपकी जान ले सकती है। दरअसल रेगिस्तान में लंबे वक्त तक अकेले भटकने के बाद अगर ये आवाज आपको सुनाई दे तो ये सोचकर इसके करीब मत जाना कि कोई बच्चा झुनझुना बजा रहा होगा, वरना आपकी जिंदगी का झुनझुना बच जाएगा। क्योंकि ये आवाज रैटल स्नेक निकालते हैं जब उन्हें खतरा महसूस होता है। तो ऐसे में बचने के लिए बिना हलचल के इस सांप को ढूंढे और फिर धीरे धीरे अपने कदम पीछे हटा ले। लेकिन फिर भी अगर सांप काट ले तो दिमाग में उसकी तस्वीर खींच लेना, क्योंकि हर रैटल स्नेक की स्पीशीज के लिए अलग एंटीवेनम लगता है और गलत एंटीवेनम जान भी ले सकता है।